बिल्ली के बारे में 5 ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स जो आप शायद ही जानते हो। फैक्ट नंबर 1, बिल्ली को हरे रंग की घास लाल रंग में दिखाई देता है। दोस्तों फैक्ट नंबर 2, बिल्ली के शरीर में टोटल 230 हड्डियां होती हैं, जबकि इंसानों के शरीर में टोटल 206 हड्डियां होती हैं। फैक्ट नंबर 3, बिल्ली के अंदर इंसानों से 14 गुना ज़्यादा सूंघने की क्षमता होती है। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों आपने कभी नोटिस किया होगा बिल्ली के पिछले पैरों में 4 पंजे होते हैं, जबकि अगले पैरों में 5 पंजे होते हैं। फैक्ट नंबर 5, बिल्ली का दिल 1 मिनट में 110 से 140 बार धड़कता है, जहां इंसानों का 72 बार ही धड़कता है।